हेलो एवरीवन, आज आपको दिखाएंगे एंकर का स्पाइक गार्ड जो मैंने ख़रीदा है। ये मैंने ख़रीदा है 4,000 रुपये का अमेज़ोन से। आप देख रहे हैं पावर स्ट्रिप एंकर पैनासोनिक का है। ऐसा उसका बॉक्स है, या बॉक्स देख रहे हैं। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है पावर स्ट्रिप 415, मुझे 400 में मिला है। और ये जो है ये पैनासोनिक ने इंडिया में बनाया है। दिस इज़ मेड बाय एंकर इन इंडिया। 4 स्विच हैं इसमें। तो ये रहा उसका बॉक्स। अब आपको असली चीज़ दिखा देते हैं। ये देख लिए एंकर का स्पाइक गार्ड में लगा हुआ है यूपीएस के अंदर। इसके अंदर आप देखेंगे तो ये वाइट कलर का है। ये प्राइमरीली इसका कलर बहुत ही प्लेजेंट है। इसके अंदर कोई चाइल्ड सेफ लॉक्स नहीं है पिंस पे, पर पिंस काफ़ी स्टेबल हैं। अगेन इस पे इंडिविजुअल स्विचेस भी नहीं है। अगर आपको इंडिविजुअल स्विचेस की ज़रूरत हो तो दूसरा स्पाइक गार्ड लीजिए, ये मत लीजिए। और यहाँ पे पावर का बटन है। आप देखें ब्लू कलर की एलईडी लाइट बहुत ही खूबसूरत लगती है। इसका प्लग देखिए, ये है इसका प्लग। उसका प्लग मुझे काफ़ी मजबूत लगा, मोल्डेड डिज़ाइन है इस प्लग का। आप देख सकते हैं प्लग और वायर पूरा मोल्डेड है एक साथ। अब इसके पीछे फ्यूज़ भी है, और इसकी खास बात है कि ट्रायंगुलर शेप है। मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। साइड से देखिए इसको, ऐसे है ट्रायंगल की शेप में। मतलब ये ना इस बेस पे रहता है नीचे, और इसके पीछे आप फ्यूज़ के लिए देख सकते हैं कंपार्टमेंट है। इसको मैं इसको तक खोला तो नहीं है, पर डिसेंट लग रहा है। अभी इसे आप रख देंगे तो ये रेस्ट कर लेता है अपने आप ही, क्योंकि इसका शेप वैसे बनाया गया है। तो अब ये स्पाइक गार्ड लुक्स में बहुत अच्छा है। देखिए साइड से कैसे दिखता है। तो मैंने रखा है तो साइड में ऐसा ऐसे दिखता है ये। तो अच्छा स्पाइक गार्ड है, आप ले सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और इसमें मुझे कुछ डिसएडवांटेज तो नहीं लग रही। खाली एक ही बटन है, वो एक प्रॉब्लम है। और यूएसबी सॉकेट्स नहीं है। अगर आपको एक अच्छा स्पाइक गार्ड चाहिए कंप्यूटर के लिए, तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आप दूसरा लें जिसमें हर एक प्लग के आगे एक बटन होता है कंट्रोल करने के लिए। और यूएसबी पोर्ट्स वाला ले सकते हैं, लेकिन मुझे अभी तक उनके चार्जिंग इतनी खास नहीं लगी जो मैंने दूसरे खरीदे हैं। मैं आपको एक दूसरा दिखा सकता हूँ ज़िब्रॉनिक्स का, जिसमें इंडिविजुअल स्विचेस हैं। तो ये है ज़िब्रॉनिक्स वाला स्पाइक गार्ड जो मैं लैपटॉप के लिए, कंप्यूटर के लिए यूज़ करता हूँ, मोबाइल चार्जिंग के लिए। इसमें हर एक पे एक अलग एलईडी है। तो ये काफ़ी अच्छा लगा मुझे। मुझे काफ़ी टाइम से है, ये ऑलमोस्ट 1 साल से मेरे पास है। यहाँ पे यूएसबी पोर्ट्स भी हैं, 2 यूएसबी पोर्ट्स हैं। और कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत खूबसूरत है। और मुझे वो प्लेजेंट ज़्यादा लगा एंकर वाला। वो मैंने सेकेंडरी खरीदा है। तो इसमें आप देखेंगे एलईडी लाइट जलती है। अभी ऑन नहीं है इसलिए नहीं जल रही, मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। तो ये देखिए, ये एलईडी लाइट्स ऑन हो गई हैं इसकी। जब आप ऑन करते हैं तो इसको आप पुश बटन है, ऑफ कर सकते हैं। तो ये दूसरा टाइप का चार्जर है। ये भी, ये आई मीन स्पाइक गार्ड है, ये भी आप ले सकते हैं। इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। और इसकी कॉस्ट आई थिंक ज़्यादा है। इसका कॉस्ट आई थिंक 1,000 रुपीज़ के आसपास है, 800 या 1,000 रुपीज़। तो मैंने तो ये ऑफलाइन लिया था 800 रुपीज़ में, जिब्रॉनिक्स का। मेड इन चाइना है ये। तो ये भी आप ले सकते हैं।